अंतरिक्ष से धरती की एक विशेषता को देख साफ हो जाता है कि यह ग्रह सौर मंडल के सभी ग्रहों से अलग है हमारी धरती का सत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी से ढका हुआ है जहां समंदर जमीन से मिलता है वहां पानी हर समय एक नियमित रूप से चढ़ता और उतरता है जिसे टाइड्स कहते हैं लेकिन ध्यान से देखने पर पता चलता है कि यह ज्वार भाटा कभी कभार कुछ ज्यादा ही तीव्र हो जाती है धरती पर सभी टाइड्स चाहे वो कितनी भी उग्र हों, अंतरिक्ष की एक शक्ति की वजह से बनती हैं। धरती पर ज्यादातर टाइड्स चांद की ग्रेविटी की वजह से बनती है और कुछ हद तक सूरज की ग्रेविटी से भी चांद धरती के बीच वाले हिस्से के मुकाबले उस हिस्से को अपनी ओर ज्यादा खींचता है जो उसके करीब है जिसकी वजह से धरती का वो हिस्सा चांद की ओर थोड़ा सा उभर आता है वैसे ही चांद धरती के सबसे दूर वाले हिस्से के मुकाबले उसके बीच वाले हिस्से को ज्यादा खींचता है जिसकी वजह से चांद से दूर वाला हिस्सा बाहर की ओर उभरता है यानी अब धरती दोनों तरफ से थोड़ी उभरती है ये उभरना दरअसल समंदर का उभरना होता है यानी एक हिस्सा चांद की तरफ उभरता है और एक चांद से दूर उभरता है जब धरती के चक्कर लगाता है और धरती सूर्य के तो समंदर के उभरने से पानी का स्तर बढ़ता और कम होता है जिससे ज्वार भाटा पैदा होते हैं यानी हाई टाइड्स और लो टाइड्स फंडी पर टाइड्स की शुरुआत चांद के ग्रेविटी के खिंचाव की वजह से होती है लेकिन इसका उग्र रूप बे ऑफ फंडी के अद्भुत शेप की वजह से सामने आता है समंदर का पानी जब अंदर आता है तो खाड़ी छोटी हो जाती है और उसकी गहराई कम हो जाती है इसीलिए जब डाइट के कारण पानी बढ़ता है तो उसकी ऊंचाई भी बढ़ने लगती है लेकिन एक और रहस्य है जिसकी वजह से टाइड्स इतनी ऊंचाई हासिल करती हैं। समुद्र तट पर छोटी लहरों के टकराने के अलावा बड़ी लहरें भी आती हैं जो समुद्र तट से लगातार टकराती रहती हैं। बे ऑफ फंडी पर बड़ी लहर को बे के मुंह से तट तक पहुंचकर टकराने और वापस लौटने में करीब 12 घंटे लगते हैं अब क्योंकि समंदर में टाइट्स भी हर 12 घंटों में चढ़ती और उतरती है इसीलिए एक सटीक समय पर बे के मुंह के पास ये बड़ी लहर दूसरी बड़ी लहर से टकराती है जिससे वापस जाकर तट से टकराने की ऊर्जा मिलती है और वापस टकराते समय टाइड्स पानी के स्तर को 50 फुट तक बढ़ा देती हैं। दो घंटे पहले ही ये नाव 15 फुट की ऊंचाई पर थी हाई टाइड मार्क पर यानी वो पानी का निशान जो वहां उन लकड़ियों पर गहरे और हल्के रंग में नजर आ रहा है सभी नाव इस समय समंदर के तल पर बैठी हैं। लाखों करोड़ों सालों से ऑफ फंडी पर टाइड्स ने सैंडस्टोन पत्थरों से टकराकर उन्हें उनका आकार दिया है और आज वो एक अद्भुत रूप ले चुके हैं समुद्र से उठे विशाल फूलदान की तरह वक्त के साथ समुद्र के तट पर यह इरोजन होता रहेगा आखिरकार ये पत्थर शय होकर गिर जाएंगे और नए आकार बनने शुरू होंगे की टाइड्स सिर्फ पत्थरों को काटने का काम नहीं करती वो किसी की जान लेने की क्षमता भी रखती हैं. अक्सर किनारे से डेढ़ किलोमीटर दूर सैर करते हुए भी लोगों को टाइड नजर आ जाती है 20 जनवरी 2012। तो हजार लो टाइड के दौरान बे ऑफ फंडी पर लॉबस्टर के जाल को देखने गए दो तो मछुआरे डूबकर मारे गए बे ऑफ टाइड एक इंच प्रति मिनट की रफ्तार से चढ़ती है यानी उसकी रफ्तार बहुत तेज है ऐसे में संभावना है कि आप तेजी से आ रहे पानी के भाव में खींच लिए जाएंगे बे ऑफ फंडी पर शायद धरती की सबसे ऊंची टाइट जाती हो लेकिन धरती की दूसरी ओर एक अलग किस्म की खतरनाक टाइड किनारे पर अपनी हुकूमत चलाती है धरती पर ऐसी कई जगह हैं जहां जबरदस्त टाइड्स भयानक प्रलय का रूप ले सकती हैं चाइना का पूर्वी किनारा यहां शंघाई के दक्षिण में साउथ चाइना सी का पानी बोतल नेक आकार वाले होंगजू बे के अंदर आता है चियांग नदी पर पानी का स्तर बढ़ने से लहरें नदी के बहाव की उल्टी दिशा से अंदर आने की कोशिश करती हैं, जिससे पानी इतना बढ़ जाता है कि वो 30 फुट की ऊंचाई के साथ 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ने लगता है इसे बोर टाइड कहते हैं किसी साधारण टाइड के मुकाबले बो टाइट का निर्माण तब होता है जब टाइट का पानी तेजी से किसी नदी या खाड़ी की धारा की विपरीत दिशा में अंदर आता है जिससे लहरों का निर्माण होता है ये लहर बनती है क्योंकि पानी बड़ी तेजी से अंदर आ रहा होता है और उसकी वजह से चेन टैंग नदी पर टाइडल बोर की ऊंचाई अच्छी खासी 30 फुट की बनी रहती है चियान टैंग नदी पर बोर टाइड हर महीने दो बार पैदा होती है जब सूर्य और चांद दोनों का गुरुत्वाकर्षण धरती पर असर डालता है महीने में दो बार जब अमावस्या या पूर्णिमा होती है और जब सूर्य चांद और धरती एक ही लाइन में आ जाते हैं तब सूरज द्वारा बनने वाली टाइड्स चांद से बनने वाली टाइड्स का साथ देती हैं। जिसकी वजह से बहुत ही बड़ी टाइड्स का निर्माण होता है इने स्प्रिंग टाइड्स कहा जाता है, क्योंकि ये स्प्रिंग की तरह उठती हालांकि अमावस्या और पूर्णिमा की वजह से हाई टाइड्स का निर्माण होता है लेकिन अंतरिक्ष का एक और रहस्य है जिसकी वजह से ये बोर सबसे जबरदस्त रूप ले पाती है आठवें चंद्र मास के अठारहवें दिन पर एक लाख सत्तर हजार से भी ज्यादा सैलानी चैंगटैंग नदी पर होने वाले बोटाइड उत्सव में हिस्सा लेते हैं उस दिन ऑटमनल इक्विनॉक्स भी होता है यानी उस दिन सूरज का केंद्र और धरती का इक्वेटर एक ही प्लेन में होता है जिसकी वजह से गुरुत्वाकर्षण सबसे ज्यादा होता है इसी दौरान चियांगटांग नदी धरती के सबसे बड़े बोर का निर्माण करती है पानी के इस गरजते दानव में हजारों घोड़ों की शक्ति होती है इन लहरों पर दुनिया के सबसे बेहतरीन के भी पसीने छूट जाते हैं इन लहरों में अद्भुत क्षमता होती है ये पेड़ों को उखाड़ सकती है और जिस ताकत के साथ ये टाइडल बोर नदी के विपरीत दिशा में बहती है वही उसे खतरनाक बनाती है दो हजार साल पहले यहाँ टाइट को देखने की प्रथा शुरू हुई और वक्त के साथ इस बेहद अद्भुत बोर टाइट का नाम सिल्वर ड्रैगन पड़ा अक्सर नजारों को देखने आए उत्साहित दर्शक ज्यादा करीब खड़े होने की वजह से पानी के बहाव में खिंचे चले जाते हैं 2011 में टाइफून नैमाडोल की वजह से तेज हवाएं और बारिश ने बोर की उग्रता और बढ़ाई जिससे वो सत्तर फुट की बेमिसाल ऊंचाई तक पहुंचा पानी डैम के ऊपर से निकल गया और ये रिपोर्टर उसका शिकार बनी बोटाइड फेस्टिवल ने उन्नीस लोगों की जाने ली वो इस नदी की अब तक की सबसे बड़ी तबाही थी चिंटैंग नदी का टाइडल बोर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ता है जो इससे टकराएगा उसे लगेगा जैसे वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रही किसी गाड़ी से टकराया ऐसा खतरनाक बोर्ड चेंग टैंग नदी पर साल में एक ही बार आता है हमारी धरती पर एक जगह है जहां ऐसा हर रोज होता है वैसे तो सभी टाइड्स शांत नजर आती हैं लेकिन इनमें से कुछ विनाशकारी रूप लेती हैं वैज्ञानिक समझ रहे हैं कि उनमें ऐसा क्या है जिनसे उनका रूप बदल जाता है अलास्का के एंकरेज शहर के बाहर है टर्नगिन आम कुक इनलेट की वो नदी धारा जो गल्फ ऑफ अलास्का से प्रशांत महासागर तक जाती है यहां का खूबसूरत पानी और उसके आसपास मौजूद चुगैश पहाड़ की ओर बलूगा वेल्स, बॉल्ड ईगल्स और ब्लैक बैर्स खींचे चले आते हैं लेकिन साथ ही दिन में दो बार एक अलग तरह की शक्ति पैदा होती है यह है टर्निगन आम बोटाइड। पानी की वो दीवार जो विपरीत दिशा से खाड़ी में 24 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आती है टर्नगन आम पर जमीनी हालात कुछ ऐसे अद्भुत हैं कि बोर्ड टाइप्स का निर्माण हर रोज होता है यूनाइटेड स्टेट्स में ये एक ऐसी जगह है जहां ऐसा नियमित रूप से होता रहता है टर्निगन आम में बोर्स के बनने के पीछे का रहस्य है उसके उथले जलमार्ग में जो छोटा है और उसकी गहराई काफी कम है ये कुक इनलेट से जुड़ा है जहां यूनाइटेड स्टेट्स की सबसे बड़ी टाइट आती हैं। कुक इनलेट में लो और हाई टाइड के बीच का अंतर 10 मीटर तक हो सकता है पर इसका असर इसलिए होता है क्योंकि वो ज्यादा गहरे कुक इनलेट से जुड़ा है जब टाइड आती है तो इतनी भारी मात्रा में पानी आता है की उसके पास कहीं और जाने की जगह नहीं होती नाम के मुहाने पर इक्कीस किलोमीटर लंबा चैनल छोटा होकर साढ़े किलोमीटर का हो जाता है और अपनी चौंसठ किलोमीटर की लंबाई में वो पतला हो जाता है अचानक राह छोटी होने की वजह से क्रेस्ट या लहरों का, का सबसे ऊपरी हिस्सा निचले हिस्से के मुकाबले ज्यादा तेजी से आगे बढ़ता है जिसकी वजह से आगे का हिस्सा पिछले हिस्से से आगे चलता है और इस तरह एक बड़ी बोर का निर्माण होता है लेकिन धरती की दूसरी जगहों पर खराब मौसम की वजह से टाइड का पानी उम्मीद से बढ़ सकता है और शांत नजर आने वाली टाइडल वेव्स खतरनाक रूप ले सकती हैं। टाइफून या साइक्लोन जैसे बड़े तूफान वातावरण में हवा का दबाव कम कर देते हैं और कम दबाव की वजह से समंदर का पानी टाइड के दौरान ज्यादा ऊंचाई हासिल करता है जिससे बड़ी और तूफानी लहरों का जन्म होता है उनतीस अक्टूबर 2012 हजार बारह हरिकन सैंडी से बनी बड़ी तूफानी टाइड्स मध्य अटलांटिक और उत्तर पूर्वी यूनाइटेड स्टेट से टकराए सैंडी इतना खतरनाक इसलिए था क्योंकि तूफानी टाइड तो थी ही लेकिन उसी समय हाई टाइड भी थी और ये दोनों चीजें मिल गई जिसकी वजह से तूफानी लहरें आठ फुट तक उठी अब इसे आप हाई टाइड की लहर के ऊपर रख दें तो क्या होगा जैसा कि हमने देखा यहां के कई इलाकों में ऐसी तूफानी टाइड आई जैसे पहले कभी नहीं आई थी तूफानी टाइड कुछ जगहों पर सत्रह फुट तक उठी यानी दो मंजिला इमारत की ऊंचाई जितनी का अतिरिक्त पानी निकलकर निचले हिस्सों छोटी खाड़ियों नालों और आइलैंड्स में चला गया। लॉन्ग आइलैंड के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में तूफानी लहरों के कारण किलोमीटर के इलाके पर बाढ़ आ गई ये भयानक टाइट के कारण मची तबाही का मंजर आसमान से साफ नजर आता है 2012 तक सैंडी यूएस के इतिहास का दूसरा सबसे महंगा हरकिन साबित हुआ जब तूफानी टाइट उठती है तो वो अपने साथ हर तैरती हुई चीज को उठाती है और ना तो तैरती ही है और यहां आप देख सकते हैं सब आकर जमा हो गए इस नीली धरती पर पानी आतंक मचाता रहेगा चांद के गुरुत्वाकर्षण से उठने वाली लहरें तूफान और आतंक का रूप लेती रहेंगी हाई टाइट के दौरान पानी में जाना बीच पर एंजॉय करना हर किसी को अच्छा लगता है लेकिन टाइड्स से डरना भी जरूरी है